अस्सलाम वालेकुम। आज असली हैदराबादी खाने में मैं दालचा बना रही हूँ। दालचे के लिए थोड़ी मसूर की दाल ले ली 1 कप चने की दाल, 2 कप तुअर की दाल, थोड़ी-सी इमली, 1 तेजपत्ता, 2-3 करिया पाक, कोतमीर, हरी मिर्ची, पुदीना अपने हिसाब से थोड़ा-थोड़ा ले लेना। टमाटर ले ली मैं। अब ये भी अपने हिसाब से लेना। नमक 2 चमचे ली मैं, आधा चमचा हल्दी, 1 चमचा लाल मिर्ची, 2 चमचे अदरक लहसुन। ये 3 छटाक तेल है, थोड़ा-सा गरम मसाला है, थोड़ा शाह जीरा है और ये कसो आधा किलो तक हड्डी के साथ गोश्त ले ली, 1 प्याज की डली, 1 कद्दू। मैं कुकर में पूरे दाल लूँगी। ये 3 दाल डालने से ना अच्छा होता दालचा, ज़बरदस्त होता है, मज़ेदार होता दालचा। इसको अच्छे से वॉश कर लूँगी मैं। दाल को 3 बार अच्छा वॉश कर ली मैं। अब इसमें 1.5 गिलास पानी डालूँगी मैं, 1.5 गिलास पानी। इसमें 1.5 गिलास पानी डाल दी मैं अब। अब इसमें थोड़ी हरी मिर्ची, लाल मिर्ची डाल रही हूँ थोड़ी, थोड़े हरी मिर्चियाँ डाल दे रही हूँ। अब इसको सीटी लगा दूँगी मैं। अब इसको 3 से 4 सीटी होना। देखिए दाल गल गई, अब मैं दाल को घोट ले रही हूँ। अच्छा घोट लेना इस दाल को। थोड़ा पानी डाल के घोटना, नहीं तो नहीं घोटे जाती। आधा गिलास पानी डाल के घोट रही मैं। देखिए अपने हिसाब से खट्टा डालना इसमें, चख के देख के डालना और नमक भी चख के देख के डालना। नमक भी चख के देख के डालना, खट्टा भी चख के देख के डालना। उसको अच्छा बारीक घोट लेना। देख लिए घोट ली वहीं, इस तरह से बारीक हो जाना, ऐसा। देखिए इस तरह से बारीक हो जाना। देखिए अब इसमें मैं हंडी बना लूँगी। कुकर में डाल दी मैं गोश्त हड्डी के साथ। अब 1 डली प्याज़ काट ली मैं। इसको भी अच्छे से वॉश कर लेना। देखिए इसको अच्छे से वॉश कर ली मैं। अब इसमें मिर्ची, नमक, हल्दी, अदरक, लहसुन जो रखी थी ना, वो सब डाल देंगे इसमें। डाल के इसमें आधी गिलास पानी डाल देंगे। अब इसको अच्छा मिला लेना। अब इसको अच्छा मिला लेना, मिक्स कर लेना इसको। इसको अच्छा मिक्स कर लेके अब जो तेल रखी थी ना मैं, 3 छटाक तेल वो डाल दे रही हूँ इसमें। अब इसको सीटी लगा दे रही हूँ मैं इसको। 2 से 3 सीटी लगाना इसको भी। देखिए 2 से 3 सीटी हो गई हमारी। अब कुकर खोल दी मैं। कुकर का ढक्कन खोल दी। ये हड्डियाँ गल गए हमारे। थोड़ा-सा भुनेना पानी है थोड़ा, थोड़ा-सा भून लेके जो टमाटर काट के रखी थी ना, वो टमाटर डाल देंगे। टमाटर अच्छा डाल दी। इसको टमाटर गलने तक थोड़ा ढक के रखी। हाँ, तेज-पत्ता, टमाटर गलने तक रखी मैं। थोड़ा-सा कुकर ढक्कन ढक के रखी और ढक्कन ढक के रख रही हूँ मैं। टमाटर गलने का है ना, 10 मिनट के लिए ढक के रखी मैं। छील ले रही मैं। तेरी मैं वॉश कर ले रही हूँ इसको। देखिए टमाटर गल गए हमारे भी। टमाटर गलिए इसको एक बार बीच में हाथ हिलाई थी चमचे से, तो टमाटर अच्छा गल गए इसमें। अब मैं कद्दू डाल रही हूँ। टमाटर गल गए ना, कद्दू डाल रही हूँ इसमें। कद्दू डाल के 1 सीटी लगाना। देखिए अब 1 सीटी लगा रही हूँ मैं इसको। 1 सीटी होना ये। हो गई। अब मैं कुकर खोल दी। देखिए कद्दू गल गए, क्योंकि छोटे कद्दू काटे थे ना, इतने ये साइज में काटे तो अच्छा रहता कद्दू। खोल दी मैं।
चूल्हा खोल दी मैं, ये इसको थोड़ा सा भून ले रही मैं। देखिए कद्दू गल गए, थोड़ा सा भून ले रही हूँ। तो ये घोट के रखी थी नहीं दाल, और इमली का खट्टा दाल डाली थी ना, वो घोट ली थी ना, अब इसमें डाल दी मैं। अब इसमें डाल दी मैं ये खट्टा, ये दाल डाल दी, इसमें हिला रही मैं। अब इसमें चख के देख लेना अपन, नमक चख के देख लेना और खट्टा चख के देख लेना, अपने हिसाब से पानी डालना, इसमें और लगता पानी। ये फुल होगा ना तो मैं भगोने में, दूसरे भगोने में डाल ले रही हूँ। और दूसरे भगोने में पलटा ली। अब इसमें पानी अपने अंदाजे से डालना, जितना लगता अपन उतना अंदाजे से डालना। मैं 1 जग उतना डाली, 1 लीटर का पानी डाली मैं, और थोड़ा सा लगता। मैं चख के देख ली, थोड़ा सा खट्टा लगता, इसलिए थोड़ा खट्टा डालूंगी। 1 चमचा नमक लगता, डाल रही हूँ। कोथमीर करियापाक पुदीना जो रखी थी ना, वो डाल रही मैं। ये जो गरम मसाला रखी थी ना, वो गरम मसाला डाल दी। अब इसको अच्छे से हिला लेना। इसको 10 मिनट पकाना, इसको ये उबाल आए बाद से 10 मिनट पकाना इसको। अभी उबाल नहीं आया, इसके बाद 10 मिनट पकाना। देखिए पक्के रेडी हो गया है दालचा, इस तरह से हुआ है, इतना गाढ़ा रहना दालचा। देखिए कद्दू भी गल गए, देखिए कद्दू भी गल गए, गोश्त भी गल गया, हड्डियां गया, सब गल गए। देखो पक्के रेडी हो गया दालचा, जबरदस्त होगा मजेदार दालचा।